3 ऐसे छोटे छोटे गैजेट जो मोदी के पास भी नहीं है। नंबर 1, ये एक ब्रेक लॉक है जिसे बाइक में लगाकर रख सकते हो। अगर कोई बाइक को छूता है तो तुरंत तेज अलार्म बजने लगता है, चोर डर जाएगा और भाग जाएगा। कॉम्पैक्ट डिजाइन, आसान इंस्टॉल और बैटरी बैकअप के साथ यह एक भरोसेमंद सुरक्षा उपकरण है। नंबर 2, ये एक ऑटोमेटिक फैब्रिक कटर है जिससे कपड़ों के साथ साथ कार्डबोर्ड भी आसानी से काट सकते हो। प्रिसीजन कट, एडजस्टेबल स्पीड और सेफ्टी गार्ड के साथ सिलाई का काम हो या क्राफ्ट प्रोजेक्ट, दोनों के लिए एकदम परफेक्ट है। नंबर 3, सिलाई करते समय अगर सुई हाथ में चुभ जाती है तो अब टेंशन खत्म। ये गैजेट सुई को सुरक्षित रखता है और आप बिना डर के आराम से सिलाई कर सकते हो। अब सुई हाथ में नहीं चुभेगी।